तो गाइस हम अभी मॉल से निकल चुके हैं। बिल्कुल बकवास था और वहाँ पे ना कैमरा अलाउड नहीं था, तो मैंने शूट नहीं किया है। थोड़ा बहुत किया है, बाद में नहीं किया। फिर कुछ भी मुझे खास मिला नहीं है वहाँ पे। तो अभी हम जा रहे हैं नेक्स्ट मॉल। देखते हैं वहाँ कुछ अच्छा मिले तो मैं भी हम लेंगे। कितना ट्रैफिक है गाइस, हम ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, बहुत ट्रैफिक है। अभी हम आ चुके हैं सेकंड रिलायंस मॉल, तो आइए चलते हैं। तो गाइस अभी हम मॉल से निकल चुके हैं और अभी हम आए हैं मेरी सिस्टर के ऑफिस में। अभी वो आएगी फिर आपको मिलाती हूँ। अभी वो यहाँ बैठी है लेकिन कैमरे में नहीं आ रही है, ये थोड़ा शर्मा रही है। उसकी शर्म हम निकाल देंगे कुछ दिनों में, लेकिन ये तो आती रहेगी मेरी तरह। मैं जैसे ही ऐसे कर रही हूँ देखो अपना मुंह फेर देगी। तो गाइस अब हम जा रहे हैं थोड़ा सब्जी वब्जी लेने। मॉल में तो घूम आए, कुछ ऐसा खास था नहीं, लेकिन जो अच्छा लगा वो हमने ले लिया। अभी हम जा रहे हैं सब्जी लेने। तो वेलकम बैक टू सना का जहां। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ग्रीन चिकन रेसिपी। ग्रीन चिकन बनाने के लिए हमें चाहिए ज़ीरा और साबुत मसाले। ये है गरम मसाला, ये है पुदीना, कोथिमीर, चिकन, अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट, प्याज, टोमेटो, आलू। अब हम एक कुकर में ऑयल डालेंगे। हमारा तेल गरम हो गया है, अब हम इसमें ये मसाला डाल देंगे। मैं प्याज डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी हमारी प्याज जो है वो ब्राउन हो चुकी है। अब हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटर डाल देंगे, बाद हम ये गरम मसाला डालेंगे, नमक डालेंगे, अच्छे से उसको मिक्स कर लेंगे। 1 चम्मच हम चिकन मसाला ऐड करेंगे। फिर उसमें हम ये ग्रीन चिली और कोथिमीर जो है वो ऐड करेंगे। उसके बाद हम पुदीना ऐड कर देंगे और अब हम मसाले को भूनने देंगे थोड़ी देर। भून जाने के बाद दिखाती हूँ। अब गैस ये मसाला भून चुका है, अब मैं इसमें डालूँगी चिकन एंड उसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और फिर उसको चिकन के साथ थोड़ी देर ऐसे ही भूनने दूँगी ताकि इसका मसाला जो है वो चिकन में लग जाए अच्छे से। मैंने ये 2 से 3 मिनट चिकन के साथ उसको भून लिया है। अब मैं इसमें आलू ऐड कर दूँगी एंड उसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। उसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, फिर उसको ऐसे ही आलू के साथ भी भून लेंगे। तो गाइस 2 से 3 मिनट तक हमने आलू के साथ भुना। अब उसमें हम पानी ऐड करेंगे अपने हिसाब से। पानी डाल के कुकर हमने बंद कर दिया। अब हम इसमें 5 से 6 सीटी लगाएंगे। ग्रीन चिकन मसाला बनके रेडी हो चुका है, अब हम उसको सर्व करेंगे। सो गाइस ये था आज का वीडियो। आई होप आप सबको अच्छा लगे और ग्रीन चिकन मसाला रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।